हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग सब ठीक होंगे और मैं भी ठीक ही हूँ। बड़ों का मेरा प्रणाम, छोटे भाई लोगों का मेरा प्यार। तो दोस्तों आज और मैं कर रहा हूँ मॉर्निंग से ब्लॉग स्टार्ट आज की मॉर्निंग। तो आज कुछ मौसम, किसी टाइम धूप आ रही है, किसी टाइम बारिश। तो आज का मौसम का कुछ भरोसा नहीं, बारिश भी आ सकती है और धूप भी। तो आपको मैं मौसम दिखाऊँ तो देखो कैसा हो रखा है मौसम। आज का मौसम कुछ ऐसा हो रखा है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, इसमें हम कुछ बोल नहीं सकते, क्या पता बारिश भी आ सकती है और धूप भी आ सकती है, पता नहीं क्या होता है। और आज की ब्लॉग मैं कर रहा हूँ आज स्कूल में से शुरू, जो अभी मैं ब्लॉग डाल के जा रहा हूँ सीधे घर पे। आपको पता ही है कि लफड़ा है ही, हमारे घर में तो सिग्नल आते नहीं, क्या करें, ऊपर ही आना पड़ता है तभी सिग्नल डाल के चले। और दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ बहुत ही बढ़िया चीज़, जो आप लोग मुझसे कहते थे कि लेके आ लेके आ लेके आ। आज वो दिन आ गया जिसकी मैं कल लेके आया था, लेकिन मैंने कल आपको दिखाया नहीं। तो मैं आपको ये कल वाले ब्लॉग में दिखाऊंगा। आज मेरा ब्लॉग पड़ गया है तो आ जाइए, कल पड़ेगा। तो अब लेके आ चुका हूँ तो मैं आपको दिखाना बाकी है। तो अभी मैं घर में जाता हूँ तो मैं आपको दिखाऊंगा वो चीज़ कि मैं क्या लेके आया हूँ आपके लिए। अभी के लिए सरप्राइज है वो। तो अभी मैं जा रहा हूँ घर में, तो मैं आपको दिखाऊंगा, मेरे ब्लॉग में बने रहें। तो मैं आपको दिखाऊं तो इधर का सीन ये देखिए कुछ ऐसा, जिसकी मैंने कल दिखाया था। कल चले गया था मैं जोल जीबी, तो मैंने जोल जीबी देखे कि ज़्यादा मैंने दिखाने लगा इसलिए ना, क्योंकि गया मैं जोल जीबी, फिर वहाँ मैंने काम वाम किया तो इतनी गर्मी हुई थी ना, कुछ कह नहीं सकता हूँ। तो बताऊँगा मैं आपको और किसी दिन की कल क्या हुआ मेरे साथ। बहुत ही लफड़ा हो गया कल मेरे साथ, मैंने दिखाया नहीं ब्लॉग में, पर चलो चलते हैं घर पे और आपको सरप्राइज आपको दिखाऊंगा मैं अभी घर में जाके। दोस्तों कल मैं जोल जी भी इसलिए गया था ना कि मैंने आपको बताया नहीं, क्योंकि मुझे अपना कुछ सामान लेके आना है। तो मैं इसलिए गया था क्योंकि देखो हमारा घर बन रहा था ना, घर बन रहा है तो खिड़की दरवाजे तो लगा दिए, तो ये कम पड़ गए थे, ये हैंडल ये, तभी ये लेने गया था मैं। और ये भी कम पड़ गए थे, तभी इनको भी लेने गया था। तो आप देख सकते हैं खिड़की दरवाजे लगा दिए हैं। तो अभी मैं आपको अंदर से दिखाने वाला था, इसमें कील गार्ड रखा है ना, तभी दिखाऊँ कैसे, खुलेगा नहीं है इसमें, वो ऊपर से गेंट रखे है, नीचे से भी, तभी खुलेगा नहीं तो मैं आपको दिखाता, तो मैं दिखाऊंगा एक दो दिन बाद। और इसमें थोड़ा और है बहुत काम, तो फिर मैं आपको दिखाऊंगा। चलो फिर अभी घर में जाते हैं, फिर आपको कुछ दिखाना भी है अभी। चलो ठीक। जैसे कि दोस्तों मैं कह रहा था कि आपको कुछ दिखाना है, तो अब देखते हैं। एक लाया हूँ मैं ये, जो आप लोगों का बहुत कहना था कि आवाज़ नहीं आती वीडियो में, मानसो माइक से बोल, माइक से बोल, माइक, तभी मैं कल माइक लेके आ रखा हूँ। तो इसकी हम भी करेंगे अनबॉक्सिंग, आपको दिखाता हूँ। तो आपको मैं दिखाता हूँ इसके अंदर। तो हमने कल चेक भी किया था, तो मैं एक बार चेक करके भी लेके आया था, आप देख सकते हैं, क्योंकि बिना चेक करके कैसे लेके आता। तो मैं चेक करके लेके आ रखा हूँ, तो मैं आपको दिखाता हूँ इसको खोल के अभी। तो इसके साथ में एक चीज़ और लेके आ रखा हूँ, जो अपने लिए, क्योंकि ना ब्लॉग एडिटिंग करने के लिए होता है, ये सही रहता है। और एक ये लेके आया हूँ, इसको भी दिखाता हूँ मैं आपको। पहले इसको दिखाता हूँ मैं आपको। दोस्तों अब इसी करते हैं अनबॉक्सिंग, हम तक आपको दिखाता हूँ।
दोस्तों ये लेके आ रखे हैं, अब करते हैं हमें चेक। तो मैं अभी डाल के अपने उसमें फिर इससे बोलूँगा आज से शुरू। तो दोस्तों मैं अभी जा रहा हूँ सामान पहुँचाने, जो मुझे पिथौरागढ़ भेजना है सामान। तो आप देख सकते हैं ये है, इस कट्टे को भेजना है पिथौरागढ़ से। अभी आ रही है गाड़ी, फिर हो जाएगी 12 बजे, 1 बजे तक हमारे यहाँ पहुँच जाती है। फिर 5-6 बजे तक पिथौरागढ़ पहुँच जाती है। रिटर्न की रोज़ आती है, रोज़ जाती है। तो अभी मुझे सामान भेजने हैं बूबू लोगों के लिए। तो ये है, और अम्मा भी भेजने वाली है सामान। तो मैं उनके घर जा रहा हूँ, उनसे बोलता हूँ क्या क्या भेजने वाले, तो उनका सामान लेके आता हूँ मैं। तो दोस्तों मैं पहुंच चुका हूं रूट में, और मैंने सामान रखा है दुकान में, और अभी मैं यहां पर बैठा हूं यात्री सेट में। गाड़ी वाला अभी तक नहीं आ रखा है, देखते हैं किस टाइम आता है। फिर गुरुचाव में जाते हैं नौले नहाने के लिए, आपको और दिखाई जाएगा नौले का आज नहाते समय के। तो यहाँ पर मैं बैठा हूँ, छाया भी आ रखी है, गर्मी इतनी हो रखी है, काफ़ी बहुत सारी गर्मी हो रखी है, तब भी ठीक हो रखे है मौसम। तो यहाँ पर आपको मैं देखूँ 2 बुलेट देखिए, यहाँ पर बैठ रखा हूँ मैं, और इन्होंने 2 बुलेट रुक रखी है इसके अंदर। ये है यात्री सेट, और सामान रखा है मैंने यहाँ पर। ये है सावन के बोर्ड, सावन को दिन भर चलाने में रहता है, अभी पता नहीं सावन का है। तो सावन के बोर्ड है, ये देख सकते हैं आपने। तो दोस्तों मैंने इस गाड़ी में सामान भेज दिया है, तो अब चलता हूँ मैं घर को। तो फिर मिलते हैं, अब देखते हैं गुरु चले नहा लिया कि या नहीं नहा लिया। सामान तो मैंने भेज लिया इसमें, चलो चलते हैं सीधे घर पे। दोस्तों और आ चुका हूँ मैं ब्लॉग में शाम को, और अभी हो चुकी है शाम, बज चुके हैं 6। तो मैंने उस टाइम गाड़ी में सामान भेजा, और फिर आया, मैंने भात खाया, और फिर मैं सो गया। फिर मैं अभी उठ रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं धूप भी चली गई, हल्की हल्की बज रखी है। तो मैं आपको अभी दिखाता हूँ, और अब जाना है मुझे नीचे दुकान। तो अब देखते हैं कि क्या हो पाता है। तो मैं सोच रहा हूँ यहाँ पर ब्लॉग की एंडिंग करते हुए, तो फिर मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट ब्लॉग में। पर मैं आपको हल्का सा इधर का व्यू दिखाता हूँ अभी, फिर उसके बाद मिलते हैं हम। शाम का टाइम का व्यू देख सकते हैं आप, ये देख सकते हैं, ये कुछ शाम का टाइम का व्यू है। मौसम हो रखा है कुछ ऐसा ऊपर को। तो मैं ब्लॉग की एंडिंग यहीं पर कर रहा हूँ, और आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, और नेक्स्ट ब्लॉग के लिए इंतज़ार करें कल सुबह, और मिल जाएंगे हम आपको 9 बजे। आपके उसमें लिंक आ जाएगा, 9 बजे ब्लॉग मेरा पड़ जाएगा। 8 से या 9 बजे तक ना मैं ब्लॉग डालूँगा, ये मेरा पक्का वादा है। 9 बजे तक ब्लॉग मतलब पड़ जाएगा, क्योंकि ना मैं 8 बजे डाल लेता, बारिश वारिश होती है तो नेटवर्क नहीं चल पाता, तभी 9 बज जाते हैं। तो मैं 9 बजे तक तो आपको ब्लॉग पड़ ही जाएगा। चलो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, फिर मिलते हैं आपको।